सच में शिवरात्रि के दिन भगवान को दूध चढ़ाओ तो सारी परेशानियां दूर हो जाती है। काश मेरी मम्मी का ऑपरेशन अच्छे से हो जाए, मैं माँ को खोना नहीं चाहता। इन जैसे बस क्रिएटरों से मैं यही कहना चाहूंगा, जब सावन आता है तभी तुम्हें याद आ जाता क्या यार कि दूध की कमी हो रही है, कि इतने गरीब बनने का एक्टिंग करते हो कि एक गिलास और नहीं खरीद सकते। मैंने कल से कुछ नहीं खाया, मैं कल से भूखा हूँ, ये दूध आप मुझे दे सकते हो? अरे चल भाई, हाँ शिवरात्रि का दिन है, भोलेनाथ जी कभी नहीं चाहेंगे कि कोई गरीब भूखा रहे। बेटा ये आपके लिए। मुझे पहले से ही पता था कि जब सावन आता है तभी तो दूध की कमी हो जाती है, या फिर किसी बच्चे पे तुम लोग को दया, क्योंकि सावन खत्म होने के बाद तो तुम लोग को ये सब याद नहीं आता, क्योंकि व्यू नहीं मिलेंगे ना यार। और लास्ट में तो बस यही कहना चाहूंगा, और तुम्हें इतना ही हिम्मत है ना तो तुम दूसरे रिलीजन के ऊपर एक वीडियो बनाकर दिखा दो, तो मैं मानू तुम में कितना दम